हेलो दोस्तों, हम आ गए हैं एक और नए शेयर पे। दोस्तों ये शेयर है ज्योति सीएनजी ऑटोमेशन। दोस्तों आपने सीएनसी मशीन का नाम सुना होगा। दोस्तों ये उसी फील्ड में दोस्तों काम करती है, सीएनसी मशीन के ही। तो दोस्तों इसका काफ़ी दिनों बाद यानी ब्रेकआउट के करीब है। ब्रेकआउट दोस्तों दिया था, लेकिन इस समय ब्रेकआउट के नीचे चल रहा है। लगभग दोस्तों 3 महीने का ब्रेकआउट है। ये बहुत ज़्यादा ब्रेकआउट तो नहीं कर सकता बड़ा, लेकिन 3 महीने का दोस्तों। और ये ब्रेकआउट जो है दोस्तों 1010 पे है। अगर आज के दिन या कल के दिन इसके यानी ऊपर सस्टेन करता है दोस्तों, तो ये अप साइड का दोस्तों मूवमेंट बनेगा। और जो इसका टारगेट दोस्तों पहला रहेगा वो दोस्तों 1100 रहेगा। दोस्तों फर्स्ट टारगेट 1100 रहेगा दोस्तों। सेकंड टारगेट जो रहेगा दोस्तों 1150 रहेगा। और थर्ड टारगेट जो रहेगा 1200 रहेगा। दोस्तों मैं 3 टारगेट दे रहा हूँ इसमें से, यानी पहला टारगेट तो समझे 1100 है। जो इसको अगर ब्रेक करता है दोस्तों तो 1 वीक से 2 वीक में या 1 महीने में दोस्तों 1100 टच कर सकता है दोस्तों। और हो सकता है दोस्तों कि कई वीक में 1150 तो भी टच कर दे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम। दोस्तों मैं किसी भी यानी स्टॉक को रिकमेंड नहीं करता हूँ दोस्तों। आप अपने एडवाइजर से सलाह लें, उसके बाद ही शेयर को बाई करें और सेल करें दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।